विदुर उवाच बोइले सुन हे मैत्रेय मोहर प्रति तु सदय से स्वयं भुव मनुवंश मो आगे कर हे प्रकाश जार प्रशंसा साधु अतिरेक ब्रह्मार तहु जार तनु जे पूर्वे स्वयं भुव मनु ताहार वंश ए जगते के रूपे प्रसरिले केते मैथुन मते कला प्रजा जे पुणी मनु वंशे राजा से स्वयं भुव मनुसुत उत्तान पाद प्रिय व्रत तेजे प्रचंड से मही भुंजे जे मनते धर्म ए संसारे रखिले कह मुनिवरे तार दुहिता अनुपम जहार देव भूति नाम कर्दम तार निज पति तार भुवने देवहूति सेवा करई अनुव्रते जे धर्मपति व्रतामते स्वामी सुहागे मैथुन भावे रतिरंगे ताहार गर्भे पुत्र केते जन्मिले कह मो अग्रते ताहा श्रवणे इच्छा मोर कह सदये मुनिवर मनुतनया जे आकुति ताहांकु रुचि प्रजापति ब्रह्मज दक्ष प्रजापति से पुण्यलभीण प्रसूति सृष्टि सृजिले केउ भावे भोमुनि ताहा कहएबे हेमंत विदुरर वाणी मैत्रेय बोले ताहा सुनी मैत्रेय उवाच कर्दमेराई वेद वर बोइले प्रजा सृष्टि कर ब्रह्मार आज्ञा घेनी सिरे मिलिले सरस्वती तीरे अति कठोर तप कला शुण हे जेते दिन
लोचन पुंडरी कदले सुंदर अलका कपोले निर्मल वस्त्र परिधान सुंदर मस्तक भूषण किरीट कुंडल विराजे शंख कमल गदा साजे चक्र विराजे दक्ष करे तेजेण दश दिग पुरे अधर स्मित हास्य जार विराजे अति मनोहर स्मित बारिज चक्षु बेनी विराजे निज तेज घेनी सुंदर हास्ये मन मोहे कोटि कंदर्प समनोहे गरुड़ स्कंधे आरोहण अमूल्य रत्न विभूषण ध्रुवंगे रुचिर श्रीमुख देखते हरे भव दुख श्रीवत्स चिन्ह हृदय साजे कौस्तुभमणि कंठ माझे शुक्ल शरीर शून्य मार्गे जे रूप बहे सत्य जुगे उठिला आसन उपेक्षी बहु बरस तपश्रम देखते गला मन भ्रम रोमहरस कलेवर नयन बहे अश्रुधार कर अंजलि देई माथे दंड प्रणाम भूमि गते
ज्योति स्वरूप शून्य थाई कहन्ति मुनि मुख चाही भगवान उवाच शुणः प्रजापति सुत मुहि जानिले तोर चित्त तु जेणु पूजी मो चरण कल्पिलु सृष्टिर कारण जहि तोहर मन जोग पूर्वे करिछे ता संयोग अवश्य ताहा करिबई मो पूजा व्यर्थे न जाई तू एबे सावधाने शुण कहिबा तहिर कारण जे पूर्वे पद्म जोनि तनु संभूत स्वयंभुव मनु जे प्रजापतिंकर पति जहार सदाचार ख्याति ए ब्रह्मवर्ते राजा होई पाळई सप्त द्वीपा मही सेही धर्मज्ञ मनु तोते आसिबे देखिबा निमन्ते ताहार सतरूप नारी रूपे कमला नहे सरी सेबे निजने करथे तो रूप देखिबार अर्थे तोहर समीपे साक्षाते मिलिबे बेनि दिन अन्ते तार दुहिता देवहूति रूपे समान नहे रति तार बयस रूप गुणे अपरे के अछि प्रमाणे तार रूप अति मनोहर तू ताहा अनुरूपे वर से कन्या समर्पिब तोते जे विधि विधान कते तुम चरण चित्त देई जेते बरस तपदाही निरते कलु आत्मजोग एबे विषय अनुभोग मनु दुहिता तोर संगे निरते भजो अनुरागे से तोर तुले करी भाव नवधा गर्भ प्रसविब तोहर वीर्य जेते कन्या जन्मिबे रूप गुणे धन्या ताहांक गर्भे ऋषि गण कल्पिबे बहुत संतान तोहर गुण अनुपम होइबे अनुमत नाम तुझे मो आज्ञा सिरे धरी मोते तो तीर्थ प्राय करी अशेष कर्म फल देई मोते पाइबु तेणु तुही अशेष भूते तोर दया तोते न लागो विष्णु माया आत्मा रे जगत आरोपी तुझे मोहर भावे व्यापी आत्मा सहित सर्वभूत मोठारे होइछि मिलित तप साधिलु चिरकाले ए घोर संसार उल्लोले तू मते आत्मा रे देखिबु जीवन सफल लभिबु मु पुणी पसी तोर वीर्ये स्वभावे विष्णु अंश तेजे तोहर क्षेत्रे मु संभूत होइबी देवहूति सुत तत्व संहिता प्रणयन करिबी होई अवतीर्ण मैत्रेय उवाच हेमंत कहि मुनि आगे हरि चलिले शून्य मार्गे गमिले बिंदु सरोवरु निर्मल सरस्वती
विष्णु मिलिले ऋषि मेले देखि ताहांक भक्ति भाव तनु पुलक पद्मनाभ स्वभावे भक्त जन बंधु नयन अश्रु जल बिंदु पड़िला सरस्वती नीर तेणु बोलाई बिंदु सर सेवन सामान्य न होई जहिरे प्रभु भवग्राही कर्दम प्रति दया करी पतित कले नेत्र बारी पुण्य पवित्र सुधा जल स्वभावे निर्मल शीतल जे पुण्य जल मुनि गणे सेवा करन्ति अनुक्षणे पवित्र द्रुमलता घने नाद करन्ति पक्षी गणे क्रीडन्ति नाना वन जीवे गभीर शुभे भृंगरवे सकल ऋतु फल नाही पुष्प पल्लव विराजई मत्त मयूर जुथ जुथ कोकिल राव सुललित प्रमत्त भ्रमरनी करे नाना प्रकारे क्रीड़ा करे कदम्ब चंपक अशोक नागकेश्वर कुरुबक करंज पनस आसन कुंद मंदार च्युत वन हंस सारस बक पंती जल कुक्कुट राग द्यन्ति चक्र चक्र बाक वाणी अति गभीर परिमाणी गयळ सल्लक कुंजर कुरंग हरिण सुकर बानर गोलांगुळ साजे नकुळ कस्तूरी विराजे से तीर्थ बोरे आदि राजा रथे मिलिले महातेजा कळत्र दुहिता समेते प्रवेश हेला रत्न रथे देखिला मुनिंक बदन स्वभावे हुत हुतासन स्वभावे घोर तप तेजे सुंदर शरीर विराजे विष्णु जन्मिबे जा शरीरे सुंदर केते कमातरे अमृत तुल्य विष्णु वाणी से मुनि कर्ण पथे शुणी रोम पुलक कळेबर नेत्रे आनंद अश्रुधार सिरे सुंदर सोहे जटा बसन चिराणिका छटा से मुनि मलिन जे गात्र रत्न जे सने असंस्कृत हेमंत देखि नृपमणि संगते निज पत्नी घेनी रथ तुरिते अवतरी मुनि समीपे दंडधारी मिलिले जोड़िबेनि पाणी पादे प्रणाम कले पुणी देखि उठिले मुनि बेगे आशेष कले मंत्र जोगे
श्रीमद्भागवते महापुराणे पारमहंस्यां संहितायां तृतीयस्कन्धे एकविंशोऽध्यायः।